आज रेस्ट डे, तो सोचा कुछ अलग करते, तो अलग करने के लिए हमने चीट डे बनाने के लिए आज यूज़ किया चिकन। और चिकन से पहले पूरा अच्छे से प्याज को भूनता हूँ। प्याज को भूनने के 3 जिंजर गार्लिक की पेस्ट, 3 चिकन मसाला यूज़ करता हूँ और पूरे अच्छे से मसाले को पका देता हूँ। फेंट के इसके ऊपर पानी डाल के चिकन को जल्दी से इसमें गरम मसाला, हल्दी, नमक, मिर्च ऐड ऑन करता हूँ। इसको पकने के लिए छोड़ देता हूँ थोड़ी देर के लिए। तब तक जीत मेरे लिए कुल्फ़ी ले आता है। कुल्फ़ी को एंजॉय करते हैं। उसके बाद चिकन को अच्छे से मिला के मिक्स करके 20 मिनट के लिए छोड़ दो। चिकन ऑलमोस्ट रेडी है, तो इसको हम खाने के लिए तैयार हैं। तो जल्दी से चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मोर फिटनेस रिलेटेड वीडियो।